अरे ये देखो, ये क्या, हमारे गुड्डे गुड़ियों को तो मिट्टी में किसी ने दफना दिया है। अरे नहीं, अरे ये क्या, ये देखो, यहाँ पर तो जंगली जंगली जानवर हैं, देखो। यहाँ पर देखो, एक बाघ है, एक लॉयन है, और ये क्या है, ये तो बहुत खतरनाक सा है। इन लोगों ने देखो हमारे बेबी और डॉल को यहाँ पर मिट्टी में दबा दिया है। हमारी हेल्प कौन करेगा? अरे हमारी हेल्प कौन करेगा? अरे देखो देखो, वहां पर कौन है? वहां पर तो हल्क बैठा हुआ है। वाह, नाइस हल्क, तुम हमारी मदद करोगे? प्लीज कर दो, 10 रुपए ले लेना, मदद कर दो हमारी। चलो, हल्क कह रहा है कि मुझे 10 रुपए देने होंगे तो मैं तुम्हारी मदद तभी करूंगा। चलो, इसको 10 रुपए बाद में दे देंगे, पहले हमारी मदद करो। आ जाओ, जल्दी से आओ, और इन शेर को यहाँ पर मारो, बाघ को मारो। अरे तुम पहले खुद गिर जाओ, सही से बैठो, और यहाँ पर देखो, इसको मार देते हैं। ठो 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 ठो। देखो, हमने यहाँ पर इस बाघ को तो मार दिया है। वाह, बहुत बढ़िया। चलो, इसको लात से मारो। देखो देखो, वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो, तुम गंदे हो, तुमने हमारे बेबियों को यहाँ पर मिट्टी में दफना रखा था। चलो हल्क, तुम यहाँ पर बैठ जाओ। बहुत बढ़िया हल्क। और चलो, अपने बेबियों को निकालते हैं मिट्टी से। अरे देखो देखो, ये तो मिट्टी में पूरी तरीके से, देखो कितने गंदे हो चुके हैं। इनको तो नहलाना पड़ेगा। अरे बहुत गंदे हो चुके हैं ये तो, इनको यहाँ पर लेटा देते हैं। अरे इनको लाते हैं, देखो ये भी मिट्टी में बहुत गंदे हो गए हैं। इनको अभी नहलाना पड़ेगा। अरे अरे अरे, देखो कितनी गंदी डोल हो गई है हमारी। कपड़े भी पूरी तरीके से, ड्रेस इसी गंदी हो चुकी है। चलो, अपने अरे छोटे से बेबी को निकालते हैं। अरे देखो देखो, छोटा सा बेबी है, कितना खूबसूरत है बेचारा। अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। देखो कितने अच्छे लग रहे हैं। अरे इन गंदे जानवरों को तो उस ट्रैक्टर में जंगल ले जाते हैं। स्पाइडरमैन, जल्दी अपने ट्रैक्टर को लेकर आओ, जल्दी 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 जल्दी। देखो देखो, स्पाइडरमैन अपने ट्रैक्टर को लेकर आ गए हैं। वाह, बहुत बढ़िया। चलो, इन गंदे जानवरों को ट्रॉली में पटक देते हैं। देखो देखो, अरे वाह, बहुत बढ़िया। इस शेर को भी पटक देते हैं। देखो कितना अच्छा लोयन है। वाह, पर ये बहुत नालायक है। देखो, इसने हमारे बीवियों को कितना बुरी तरीके से मारा है। इसको भी ट्रॉली में पटक देते हैं, और देखो उसको भी पटक देते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। जाओ स्पाइडरमैन, तुम इनको जंगल ले जाओ, छोड़ कर आओ। बहुत बढ़िया, जाओ जाओ, बाय बाय। और देखो, यहाँ पर इन बेबियों, अरे हल्क तुम गिर गए, तुम बैठ जाओ यहाँ पर। इन बेबियों को तो नहलाना पड़ेगा। देखो देखो, ये क्या है? यहाँ पर देखो, तालाब है, और ये देखो कितना अच्छा। और इसमें तो पानी भी थोड़ा है। चलो, कोई दिक्कत नहीं, हम अपने बेबियों को नहला लेंगे इसमें। देखो, पहले इस छोटे से बेबी को नहलाएंगे। वाह, बहुत बढ़िया। देखो देखो, बेबी कितना अच्छा लग रहा है हमारा। चलो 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 चलो, बहुत बढ़िया। चलो, इस बेबी को इस पर लेटा देते हैं। देखो, चलो अब इसको नहलाएंगे। वाह, बहुत बढ़िया। देखो, इसमें तो मिट्टी लगी हुई है पूरी तरीके से, ये तो पूरे पानी को भी गंदा कर देगी। कोई दिक्कत नहीं, पानी तो और आ जाएगा। देखो देखो, बेबी कितना अच्छा लग रहा है इसका ड्रेस। वाह, बहुत बढ़िया। चलो, एक बार और नहला देते हैं। बहुत बढ़िया। चलो, इसको भी लेटा देते हैं। लेट जाओ मज़े से, और इसको भी नहलाएंगे। बहुत बढ़िया। देखो देखो देखो, इसको भी हमने जो है नहला दिया है। यहाँ पर देखो कितना खूबसूरत बेबी हो गया है हमारा, एकदम टकाटक। बहुत बढ़िया। चलो, इसको भी लेटा देते हैं। तुम तीनों लेटे रहो, मज़े लो, अभी हम आते हैं। हल्क तुम्हें 10 रुपए देंगे बाद में। हम अभी उन जानवरों को जंगल छोड़ने के लिए स्पाइडरमैन गया था, उनको देख कर आते हैं कि उनको जंगल छोड़ कर आया है या नहीं। तुम इतने यहाँ बैठे रहो, चलो चलो जंगल चलते हैं। अरे देखो गाइस, स्पाइडरमैन जंगल तो नहीं लाया इन जानवरों को, लेकिन देखो कहाँ पर लाया है। ये देखो, एक पिंजरा है। अरे ये किस तरह का सा पिंजरा है भाई? इस तरह का पिंजरा हमने कभी नहीं देखा। और यहाँ पर देखो, कैप्टन अमेरिका खड़े हुए हैं, और यहाँ पर देखो, इन सभी जानवरों को इस पिंजरे में हम कैद कर देंगे। तो चलो, सभी को पहले ट्रॉली से बाहर निकालते हैं। देखो देखो, स्पाइडरमैन, हमने तुमको कहा था जंगल ले जाओ और तुम यहाँ ले आए हो। चलो, कोई दिक्कत नहीं। चलो, तुम इस ट्रैक्टर को साइड में हटा लो। बहुत बढ़िया। और देखो, इस पिंजरे को खोलते हैं। ये पिंजरा किस तरीके से खुलता है। अरे गाइस, देखो हमने पिंजरे को खोल दिया है। चलो, इनको इस जानवरों को इस पिंजरे में बंद कर देते हैं जल्दी जल्दी। देखो देखो, उसको हमने अंदर कर दिया है। जाओ अंदर जाओ, बहुत बढ़िया। इस बाघ को भी अंदर पटक देते हैं। जाओ जाओ, बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो, अंदर चलो। यहाँ पर देखो, इसको भी अंदर कर दिया है। अब तुम इसी पिंजरे में बंद रहोगे, और अब तुम किसी को नुकसान भी नहीं पहुँचाओगे। देखो देखो, हमने सबको बंद कर दिया है। और देखो, इस पिंजरे को लगा देते हैं। वाह, बहुत बढ़िया, कितना अच्छा पिंजरा है एकदम। कैप्टन अमेरिका, तुम इनका ध्यान रखना, ये इस पिंजरे से बाहर ना आ जाए। तुम अंदर ऊपर पिंजरे के ऊपर लेट जाओ। बहुत बढ़िया लग रहे हो एकदम।
और यहाँ पर एक क्या, और ये क्या है, देखो देखो उस साइड क्या है, वाह। यहाँ पर तो एक एरोप्लेन है, नाइस। देखो ये तो हमने पहली बार देखा है, कितना अच्छा है, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। अगर आपको एरोप्लेन अच्छा लगा हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और ये तो इसमें से हट गया, इसको लगा देते हैं। चलो ये तो यहाँ पर लग जाएगा, अभी इसको लगाते हैं। देखो गाइज हमने इसको लगा दिया है, बहुत बढ़िया लग रहा है एकदम। देखो इसको ऑन करते हैं, यहाँ से ये ऑन हो जाएगा, यहाँ से इसको ऑन कर देते हैं। वाह बहुत बढ़िया, अरे ये तो लाइट एरोप्लेन है, वाह ये तो लाइट एरोप्लेन है, बहुत बढ़िया। देखो कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है, कितनी अच्छी आवाज़ है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।